मिस आरू आपका कॉल आ रहा है, प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो मिस आरू, कोई आपको दिल से याद किया है, प्लीज आप अपना कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस आरू जी कहाँ पे हैं आप? आपसे किन्हीं को बहुत ही जरूरी काम पड़ गया मिस आरू, प्लीज आप अपना जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस आरू जी आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, प्लीज पिक अप द कॉल।